में डाउट होता है कि कपालभाति प्राणायाम है, आसन है या कोई क्रिया है, क्या है कपालभाति, तो मैं आपको जो हमारे ऋषि मुनि हैं उनके हिसाब से बताता हूँ। घेरण संहिता में आचार्य घेरण कहते हैं कि ये एक हाइजीन है, ये एक स्वच्छता है। अर्थात अगर आप कपालभाति करेंगे तो आपके शरीर में जितनी भी गंदगी है, फिर वो कफ के रूप में हो, फिर वो चर्बी के रूप में हो या किसी फोड़े फुंसी के रूप में हो, कपालभाति उसको पूरी तरीके से नष्ट कर देगा। इसीलिए कपालभाति को नियमित तरीके से करें और अपने शरीर को पूरी तरीके से शुद्ध कर दें, स्वच्छता रखें और अपना शरीर पूरा तरीके से साफ कर लें। धन्यवाद।